हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे खांसी की सिरप के बारे में जिसको आप लोगों ने सबसे ज़्यादा सर्च किया होगा। सिरप का नाम है अस्ताकार्न एलिस। इसमें 3 प्रकार के कंपोजिशन पाए जाते हैं। पहला है लीवोसाल्बुटामोल, दूसरा है एम्ब्रोक्सोल, तीसरा है गुड फिनिशिंग। इस सिरप में लीवोसाल्बुटामोल पाया जाता है जो वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देता है और सांस लेने में मदद करता है। इस सिरप में एम्ब्रोक्सोल पाया जाता है। यह यूकोलेटिक एजेंट है जो बलगम को पतला करता है और ढीला करता है। इस सिरप में जो वॉइस फिनिशिंग का काम होता है वो तरल पदार्थ की मात्रा को बढ़ाकर और बलगम को चिपचिपेपन को कम करके उसे बाहर निकालने में मदद करता है। इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट जीभ चलाना, उल्टी, दस्त, पेट खराब या पेट में दर्द होना, सिर दर्द होना, चक्कर आना, मांसपेशियों में ऐंठन, घबराहट होना, बेचैनी होना, दिल की धड़कनों का तेज होना, त्वचा पर चकत्ते या खुजली आना, पसीने आना, कंपन आदि होना। इस दवा का यूज बलगम वाली खांसी में भी किया जाता है। यह दवा शुगर फ्री है